गुड मॉर्निंग एवरीवन। सेवन्थ क्लास। टुडे इज 12 ऑफ अक्टूबर और डे है मंडे। हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 10 रेस्पिरेशन इन ऑर्गेनिज्म। आज का हमारा टॉपिक है व्हाट डू वी ब्रीथ आउट। ठीक है, इसका क्या मतलब हुआ? आज हम पढ़ेंगे कि जब हम जो वो सांस अंदर लेते हैं मतलब कि इनहेल करते हैं और एक्सहेल करते हैं तो कितना परसेंटेज जो वो ऑक्सीजन अंदर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो वो बाहर छोड़ते हैं। आज हम परसेंटेज में देखते हैं। देखिए, हम लोग बोलते हैं कि ऑक्सीजन जो वो हम लोग अंदर ले रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो वो हम लोग बाहर छोड़ रहे हैं। क्या एक्चुअल में ऐसा हो रहा है? नहीं, कुछ परसेंटेज जो वो ऑक्सीजन अंदर जा रही है। ऐसा नहीं है कि 100% ऑक्सीजन जो वो अंदर जा रही है। ठीक है, 100% अंदर नहीं जा रही है। ठीक है, कुछ परसेंटेज। तो वही परसेंटेज आज हम देखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक्चर होने वाला है, तो जल्दी से ध्यान से देखिए। आपके आसपास में कोई आवाज़ नहीं आनी चाहिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात यहाँ पे लिखा है इनहेल्ड एयर और यहाँ पे लिखा है एक्सहेल्ड एयर। ठीक है, इनहेल एयर का मतलब है जब हम जो वो एयर अंदर लेते हैं या आप लोग पूछते हैं कि ऑक्सीजन अंदर जा रही है, तो हम लोग देखेंगे कि ऑक्सीजन कितनी परसेंटेज अंदर जा रही है और कार्बन डाइऑक्साइड कितनी परसेंटेज अंदर जा रही है और वाटर वेपर कितना अंदर जा रहा है। ठीक है, तो एक दूसरे को कंपेयर करेंगे। इनहेल्ड एयर से एक्सहेल एयर को कंपेयर करना हम लोग यहाँ पे कंपेयर करेंगे। ठीक है, तो ऑक्सीजन जब अंदर जाएगी मतलब कि एयर जब वो अंदर जाएगी मतलब हम लोग जब वो ब्रीथ इन करेंगे या इनहेल करेंगे। ठीक है, तो ये वर्डिंग भी आपको पता होनी चाहिए। इनहेल मतलब कि इनटेक करना या ब्रीथ इन करना, अंदर सांस लेना। ठीक है, तो ऑक्सीजन अंदर जाएगी तो कितनी परसेंटेज? ऐसा नहीं कि 100% जाएगी, 21% जो वो ऑक्सीजन होती है उस एयर में। ठीक है, ये आप लोग पिछली क्लासेस में भी पढ़ चुके हैं कि कितनी परसेंटेज जो वो ऑक्सीजन होती है एयर में। ठीक है, हमारे एनवायरनमेंट में कितनी परसेंटेज जो वो ऑक्सीजन होती है। ठीक है, एटमॉस्फेयर में कितनी होती है, तो बाहर जितनी होगी वही तो अंदर जा रही है, तो 21% ही होगी। ठीक है, अब कार्बन डाइऑक्साइड की बात करते हैं। अब आप लोग बोलते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हम लोग छोड़ते हैं। ठीक है, एग्जिट करते हैं मतलब बाहर निकालते हैं। ठीक है, लेकिन यहाँ पे तो लिखा है कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो 0.03% भी हम लोग अंदर ले रहे हैं। ठीक है, तो बहुत कम है वैसे, लेकिन हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड भी अंदर लेते हैं कुछ परसेंटेज, जो कि बहुत कम है, 0.03%, क्योंकि एयर में जो वो कार्बन डाइऑक्साइड भी है। ठीक है, आगे लिखा है वाटर वेपर कंटेन लेस वाटर वेपर। ठीक है, यहाँ पे लिखा है कि एक दूसरे को कंपेयर करके जो वो यहाँ पे देख रहे हैं, तो यहाँ पे लिखा है कि इसमें जो वो कम ही वाटर वेपर होते हैं। ठीक है, अब देखिए एक्सेल एयर में क्या होता है। एक्सेल एयर में क्या होता है कि यहाँ पे जो है वो कंटेन 16%। ठीक है, अब आपको पता है कि जब हम ऑक्सीजन अंदर लेंगे तो अंदर जाके ऑक्सीजन का तो कुछ काम होगा, तो कम ही ऑक्सीजन बाहर आएगी। तो पहले 21% ऑक्सीजन अंदर गई, तो बाहर जो है वो 16% ही आई। ऐसे आप लोग इसको याद रख सकते हैं। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड जो वो 0.3% जो वो हमने अंदर ली थी, 0.03, बहुत कम। ठीक है, 1% से भी बहुत कम जो है वो हमने अंदर ली। अब देखिए, हम लोग बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आती है, तो 4% बाहर आती है, सिर्फ 4%। ठीक है, ऐसा नहीं है कि पूरी 100% हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ 4% जो वो हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड बाहर छोड़ रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए कंटेन मोर वाटर वेपर। कंटेन मोर वाटर वेपर, जब हम जो लोग जो है वो बाहर सांस छोड़ते हैं, तो ये लिखा है, यहाँ पे लिखा है कि वाटर वेपर जो है वो ज़्यादा बाहर आते हैं। आप लोग भी अपने मुंह के आगे जो वो हाथ रखिए, फिर जो वो सांस बाहर छोड़िए, आपको लगेगा ऐसे हॉट एयर अंदर से बाहर आ रही है। ठीक है, इसमें क्या है, वाटर वेपर भी साथ में है, इसलिए आपको जो वो हॉट एयर वो लग रही है। ठीक है, तो वाटर वेपर जो है वो मोर मतलब कि मैक्सिमम ज़्यादा आते हैं। ठीक है, इसके कंपेयर में इनहेल जब करते हैं तो इसके कंपेयर में तो ज़्यादा आते हैं। ठीक है, तो हमने अभी तक क्या पढ़ा? हमने पढ़ा कि जब हम जो लोग जो है वो एयर जो है वो इनहेल करते हैं, सांस अंदर लेते हैं। ठीक है, तो कितनी कितनी परसेंटेज जो वो ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर अंदर जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जब अंदर लिया तो 21% ऑक्सीजन, जब बाहर छोड़ा तो 16% ऑक्सीजन। जब अंदर लिया तो कार्बन डाइऑक्साइड 0.03%, जब बाहर छोड़ा तो 4% कार्बन डाइऑक्साइड। यहाँ पे लेस वाटर वेपर थे, जब बाहर छोड़ा तो मोर वाटर वेपर थे। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट टॉपिक है वाई डू वी स्नीज। ठीक है, नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट इन वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, आपको जो वो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी वेरी इंपॉर्टेंट है। आपको वैसे जनरल नॉलेज भी होना चाहिए, इतना तो आपको पता होना चाहिए कि वाई डू वी स्नीज, हम लोग जो है वो छींकते क्यों हैं।
ठीक है, हम लोग क्यों छींकते हैं, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं। एज बी इनहेल द एयर, देखिए इनहेल जो यहाँ पे लिखा है ये आपको पता हो कि इनहेल का मतलब क्या है। इनहेल का मतलब है इनटेक, मतलब कि अंदर जाना। इनहेल का मतलब है कि जब हम ब्रीथ इन करते हैं तब इसको इनहेल करते हैं, जब ब्रीथ आउट करते हैं सांस छोड़ते हैं तो उसको जो वो एक्सेल करते एक्सेल बोलते हैं, ठीक है। तो इनहेल जैसे ही आएगा तो आपके दिमाग में ऐसे आ जाना चाहिए एकदम से कि ब्रीथ इन, जब हम ऑक्सीजन अंदर ली तो इनहेल। तो ये बोल रहा है कि एज वी इनहेल द एयर प्रेजेंट इन द सराउंडिंग समटाइम वेरियस अनवांटेड एलिमेंट्स सच एज स्मोक एंड डस्ट आर आल्सो इंक्लूडेड इन इट, ठीक है। ये बोल रहा है कि कई बार क्या होता है कि हम लोग जब ऑक्सीजन अंदर इनहेल करते हैं तो उसके साथ जो है वो कई सारे अनवांटेड जो हमें नहीं चाहिए होते हैं, अनवांटेड एलिमेंट जो वो अंदर चले जाते हैं, जैसे कि स्मोक के एलिमेंट हो गए या डस्ट के एलिमेंट हो गए, वो अंदर चले जाते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, व्हाई डू भी, हम लोग क्यों चीखते हैं। आप लोग बोलते हैं जो हमें जो वो धूल से एलर्जी है, ठीक है, तब जो है वो लोग छींकते हैं, ठीक है। तो धूल से एलर्जी है, धूल अंदर जा रही है तो उनको जो वो इरिटेशन हो रही है तो छींक आ रही है, ठीक है। बहुत ही सिंपल आंसर है इसका। तो आगे वही लिखा है कि however they get stuck in the hair in nostrils but some of them can get through the nasal cavity, ठीक है। ये क्या लिखा है यहाँ पे, ये लिखा है कि वैसे तो कई बार जो है वो नेसल सॉरी नोस्ट्रियल में जो भी हेयर होते हैं, जो बाल होते हैं आपके नाक के अंदर जो बाल होते हैं वो रोक देते हैं। नोस्ट्रियल के अंदर जो हेयर होते हैं वो सम टाइम कुछ हद तक जो जो है वो रोक लेते हैं, जो एलिमेंट होते हैं डस्ट के उनको रोक देते हैं बाहर ही, ठीक है। बट कई बार क्या होता है कि वो रोक नहीं पाते हैं और वो अंदर चले जाते हैं। जैसे अंदर चले जाएंगे कहाँ पे, नेसल कैविटी में चले जाएंगे तो दे कॉज इरिटेशन, ठीक है। फिर क्या होगा, इरिटेशन होगी इन द नेसल कैविटी विच मेक्स अस स्नीज, तो इसलिए हमें जो वो स्नीज छींक छींक के आती है, ठीक है। आगे लिखा है दिस हेल्प इन गेटिंग रिड ऑफ द अनवांटेड पार्टिकल आउट ऑफ द नेसल कैविटी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि छींक के मारना जो है वो गलत बात है, ठीक है। तो वो छींक के भी आ जानी चाहिए कई बार, ठीक है। यहाँ पे लिखा है कि छींक आने से क्या होता है कि जो अनवांटेड पार्टिकल होते हैं, जो अंदर डस्ट के पार्टिकल चले गए होते हैं वो बाहर निकल जाते हैं, ठीक है। तो अच्छी बात है, बाहर निकल जाएंगे तो ठीक है। तो छींकों को कभी भी आपने रोकना नहीं है, ठीक है। तो आई होप कि आप यहाँ तक समझ गए होंगे कि कैसे जो वो हम लोग स्नीज करते हैं और जब हम ब्रीथ आउट या ब्रीथ इन करते हैं तो कितना परसेंटेज जो वो एयर में ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर वेपर होते हैं, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आज आपकी जो है वो लाइव क्लास भी है, उसमें आप लोग जो है वो अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, ठीक है। 9 बजे आपको लिंक भेज जाएगा, गूगल मीट को आप लोग डाउनलोड कर लें। ओके, थैंक यू।